শহর শিলিগুড়ির পরিচয়ই ছিল একসময় চারটি যার মধ্যে অন্যতম চা বাগান সৌন্দর্যের সাথে রোজগার ট্যুরিস্ট স্পট থেকে প্রাকৃতিক সম্পদ সবটাই ছিল ভরপুর ধীরে ধীরে শহুরে আগ্রাসন সরকার ও চা বাগান কর্তৃপক্ষের উদাসীন মনোভাবে সবুজ এখন ধূসর এর প্রভাব পড়েছে শিক্ষার ক্ষেত্রেও বৃহস্পতিবার শিক্ষা ক্ষেত্রে অরাজকতা ও শিক্ষার পরিকাঠামোগত মানোন্নয়ন নিয়ে মাল্লাগড়ের শহীদ খুদিরামের মূর্তির পাদদেশ থেকে শিলিগুড়ি মহকুমার শাসককে ছয় দফা দাবি সম্বলিত একটি স্মারকলিপি জমা দেয় টি গার্ডেন স্টুডেন্ট ফোরামের শিক্ষার্থীরা এই জমায়েত ও মিছিল কেন এই প্রসঙ্গে বলতে গিয়ে অনন্যা বলেন पूरे वेस्ट बंगाल में 8,200 हजार सरकारी स्कूल और 300 से अधिक और में स्कूल को बंद कर दिया है सरकार ने जाने आने में जो खर्चा होता है स्टूडेंट लोगों का खर्चा बहुत होता है तो कोई फी बस पास भी नहीं है स्टूडेंट लोगों के लिए और धीरे धीरे एडुकेशन जो प्राइवेटाइजेशन की ओर जा रहे हैं और अभी जो चार साल का जो डिग्री कोर्स मतलब कॉलेज में स्टार्ट किया गया है उसमें क्या बोला है कि आठ बार भर्ती होना पड़ेगा आठ बार पैसा देना पड़ेगा और जो मल्टी डिसिप्लिनरी जो सिस्टम है उसमें कि ऐसा बहुत सब्जेक्ट है जिसका ठीक ठाक से सिलेबस पता नहीं है ठीक ठाक से टीचर नहीं है उसी कारण से नाइन्टी थ्री टू नाइन्टी फाइव परसेंट स्टूडेंट फेल किया है एन बी में नहीं बहुत सारा कॉलेज बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में ही एच आई हुआ है तो हम लोगों का डिमांड है ये चार साल का जो डिग्री कोर्स है इसको तुरंत बंद करना होगा चाय बगानों में मतलब जो आर्थिक पैकेज का जो सुविधा है पढ़ाई के लिए आर्थिक पैकेज स्पेशल पैकेज देना पड़ेगा मतलब चाय बगानों में जो तीन ओर छात्रवृत्ति जो मिलता है वो उन लोगों को ठीक ठाक से पता नहीं चलता है तो उसके लिए अवेयरनेस क्रिएट करना है कि उन लोगों को छात्रवृत्ति ठीक ठाक से देना ये सब चीज़ों को लेकर हम लोगों का छह डिमांड है और नारियों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है देश भर में ये सब जो चाय बगान में जो लड़कियों के ऊपर अत्याचार हो रहा है ये सब चीजों को लेकर हम लोग आज इकट्ठा हुए